रजनी, मेरे चैनल आर के किचन्स में आपका बहुत आज हम लोग बेसन का शीरा बनाएंगे। ये सर्दी जुकाम यानी कफ कोल्ड में बहुत ही फ़ायदा करता है और ये होम रेमेडी है और घर के ही सामानों से ही 5 मिनट में बन के तैयार हो जाता है और बहुत ही आसानी से बन जाता है ये और बहुत ही फ़ायदा करता है। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं आप सबसे माफ़ी चाहूँगी कि कुछ पर्सनल रीज़न की वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाई थी, उसके लिए आप सब मुझे माफ़ कर दीजिएगा। और चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं बेसन का शीरा बनाना। सबसे पहले एक पैन लेंगे और उसमें देसी घी लेंगे 2 चम्मच। ये देसी घी मैंने घर पे बनाया है, इसका भी वीडियो मैंने डाला है, आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे। ये 2 चम्मच हमने देसी घी लिया है और अब 2 चम्मच इसमें हम बेसन लेंगे। ये छान के बेसन हमने यूज किया है और इसको हम अच्छे से भूनेंगे। गैस को हम लो फ्लेम पे रखेंगे। गैस को हमेशा लो फ्लेम पे ही रखना है, नहीं तो बेसन जल जाएगा भूनते टाइम। इसको अच्छे से भूनना है 2 से 3 मिनट तक हमें, और ऐसे ही चलाते रहना है, चला चला के ही भूनना है इसको। और ये तब तक भूनना है जब तक इसमें अच्छी सी खुशबू ना आने लगे और इसका कलर ना चेंज हो जाए। इसको लगातार भूनेंगे। ये देखिए, इसका कलर भी चेंज हो गया है और इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो ये बेसन भुन के तैयार हो गया है। अब हम इसमें 1 कप दूध लेंगे। ये नॉर्मल चाय वाला जो कप है वो 1.5 कप होगा। और अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर लेंगे और इसको 3 से 4 मिनट तक अच्छे से पकाएंगे। चलाते हुए पकाना है इसको अच्छे से। ये देखिए, इस तरह की कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए इसकी। ये पक के तैयार हो गया है हमारा बेसन का शीरा। अब हम इसमें 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और 1/4 चम्मच इलायची पाउडर, 1 चम्मच कटे हुए बादाम, 2 चम्मच चीनी या आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं चीनी। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें 1/4 चम्मच सौंठ पाउडर डालेंगे यानी जिंजर पाउडर। ये बहुत ही फ़ायदा करता है सर्दी जुकाम में। इसको भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और ये हमारा बेसन का शीरा बन के तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको हम सर्व करेंगे। गरम गरम ही सर्व करना है इसको। और एक बोल में हम डाल लेंगे इसको सर्व करने के लिए। इसको गरम गरम ही लेना है और इसको लेने के बाद ध्यान रखना है कि घर से बाहर ना निकलें। और अब हम इसमें चॉप्ड आलमंड डाल देंगे और इसको लेने के बाद मुंह ढक के आप सो जाएं, उससे बहुत ही फ़ायदा करेगा। और देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा और बहुत ही यमी लगता है खाने में भी। और अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।